जी, आज स्वागत है आपका सरिता की रसोई में। मैं आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही ज़रूरतमंद रेसिपी। तो फ्रेंड, आप वीडियो में बने रहिए। तो मैं आज बनाऊंगी काढ़ा। तो फ्रेंड, ठंडी भी आ रही है और कोरोना भी आ रही है, तो क्यों ना अपने बच्चे को शाम के शाम रोज हम काढ़ा बना के पिलाएं। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ मैं कैसे बनाऊंगी काढ़ा। तो फ्रेंड, हम काढ़ा बनाने के लिए हैं छोटी सी टुकड़ा दालचीनी का, और ये तुलसी पत्ता, 2 इलायची, 4 लौंग है, गोल मरीच है थोड़ा सा, और 1 इंच अदरक का टुकड़ा, और थोड़ा सा हम गुड़ लिए हैं यानी कि मीठा। तो मीठा में काढ़ा बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही फायदेमंद होता है। गुड़ गर्म होता है फ्रेंड, तो आप गुड़ का ही बनाएं काढ़ा। तो चलिए हम बनाते हैं। तो काढ़ा बनाने के लिए हम सॉसपैन। तो फ्रेंड, इसमें हम डालेंगे पानी। तो 1 गिलास पानी है, इसको हम करेंगे गरम। तो जब तक पानी उबल रहा है तब तक इधर हम अदरक और गोल मरीच को थोड़ा कूट लेते हैं। तो फ्रेंड, कोई ज़रूरी नहीं कि बच्चे लोग काढ़ा पिएंगे, सभी लोग पी सकते हैं, हम लोग सब लोग पीते हैं। अभी बच्चे लोग को थोड़ा जुकाम है तो हम उनके लिए ही बना रहे हैं। तो दिखाते हैं आपको, इस तरह से हम इसे। तो फ्रेंड, इस तरह से हम दरदरा कूट लिए इसे, और पानी भी गर्म हो चुका है। इसमें हम डालेंगे तुलसी का पत्ता और बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी, और ये गोल मिर्च अदरक का कूटा हुआ। तो फ्रेंड, इसे हम 10 मिनट तक उबाल के अच्छे से पकाएंगे, और इसी बीच में हम गुड़ को भी डालेंगे। तो फ्रेंड, 4 से 5 मिनट हो चुका है। इसी बीच में हम इसमें डालेंगे मीठा को। तो फ्रेंड, मीडियम आंच पे ही हम पका रहे हैं ताकि अच्छे से ये पक जाएगा। और 1 गिलास था पानी, इसको हमको उबाल कर आधा गिलास बना देना है। तो सबसे अच्छा तरीका है यही बनाने का। 1 गिलास का आधा गिलास और 2 गिलास का 1 गिलास बना लीजिए, तो ये बहुत ही अच्छा बन जाता है। कलर भी देखिए कितना सुंदर आया है। और बच्चे को ज़रूर पिलाएं, क्योंकि बच्चे लोग अभी बाहर जा रहे हैं, सर्दी का टाइम है। सभी लोग पिएं, बहुत ही फायदेमंद और बहुत ज़रूरी है पीना भी। तो फ्रेंड, काढ़ा बन के हो चुका है रेडी। अब हम गैस को करेंगे ऑफ। आपको दिखाते हैं अब इसको हम गिलास में निकाल कर। तो फ्रेंड, हम छान लिए इसे अच्छे से, और देखिए कितना सुंदर कलर आया है। तो फ्रेंड, कैसा लगा मेरा रेसिपी काढ़ा बनाने का, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।